हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। आप हमारे पास एक सवाल चले एम्पलीफायर दोस्तों। इस एम्पलीफायर में दोस्तों कोई फॉल्ट नहीं है। इसमें क्या फॉल्ट है, ये चलते चलते इसमें हमिंग की आवाज़ आती है, बहुत बुरी वाली। इसमें हमिंग की आवाज़ आती इतनी आती कि गाने की भी आवाज़ नहीं आती, और इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें नहीं काम करती। हमने इस प्लेट को चेक करा, उसके बाद हम इसका आज आपको इसका फॉल्ट बताएंगे। फॉल्ट है क्या, पहले हम आपको उसका साउंड सुना के दिखाएंगे, इसमें साउंड किस तरह हमारा आ रहा है। ठीक है दोस्तों, ये हमने अपने ये आप देख सकते हो दोस्तों, इसमें कितनी बुरी तरह से फॉल्ट आ रहा है। और ये फॉल्ट अगर हम इस पे हाथ लगाएंगे तब भी ये हमारा फॉल्ट दूर नहीं हो रहा। अब इस फॉल्ट के बारे में हम इसे क्लियर बताएंगे, आप लोग इस फॉल्ट को किस तरह दूर कर सकते हो दोस्तों। इसीलिए वीडियो में बने रहना, और वीडियो को मैं आपको लास्ट में बताऊँ, लास्ट तक बताऊँगा इस एम्पलीफायर में फॉल्ट है क्या। तो इसीलिए आप लोग ध्यान से देखना और वीडियो को ध्यान से बनना, लाइक कमेंट से सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए दोस्तों, मैं आपको इसमें बताता हूँ फॉल्ट है क्या। पहले तो हम इस कैमरे को एंगल को इस तरह सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। पहले तो आपको इसे इस तरह करने के बाद इसके पहले आपको तार हटा देना है, जैसे कि आपकी आईसी ना उड़े। अब हमको इसको लेना है इस तरह से, ठीक है दोस्तों। अब इसकी प्लेट को आपको सिंपली इस तरह से मोड़ना है। आपको इस तरह से प्लेट मोड़ना है। ये हमारी कस्टमर की प्लेट है दोस्तों। ये हमारी प्लेट उनने गुस्से में, मतलब शराब बराब पी के उनने गुस्से में इसे बीच से अलग कर दिया, तोड़ दिया इस प्लेट को। तो अब वो हमारे पास है, उन्होंने शराब पी किसी और की प्लेट तोड़ दी। अब हमें इसे जोड़ के इसे ठीक करिए। हमने इसे ठीक करा, पर इसमें हमिंग की एक दिक्कत थी जो इसमें आना स्टार्ट हो गई। तो वो दिक्कत हमारी कैसे आई, क्यों आई, वो सारा कुछ इसमें हम आपको इसमें डिटेल में बताएंगे। पहले तो आपको दोस्तों इसमें ध्यान से देखना है, कोई तार तो आपका नहीं टूटा हुआ है। अगर इसमें कोई तार आपका टूटा हुआ है तो हमिंग आपकी आ सकती है, ठीक है दोस्तों। वरना आपको दिखाएंगे। देखो दोस्तों, इसमें कोई भी यहाँ पर हमें तार कोई भी टूटा हुआ नहीं दिख रहा। आपको गजर रही तार दिख रहे होंगे, पर उन पे आप मत जाना, मैं आपको क्लियर ही बताऊँगा, ठीक है दोस्तों। पहले तो आप ध्यान से देना, आपको वॉल्यूम के भी सारे तार चेक कर लेना है कि कोई भी तार आपका टूटा हुआ नहीं है, ठीक है दोस्तों। हमारे यहाँ पर कोई भी टूटा हुआ नहीं है। जो आपको लगता हो लूज है उसे आप तोड़ के दोबारा लगा दे, ठीक है दोस्तों। एक दोस्तों हमारा जो है, जो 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 हमें लूज लगते हैं वो सारे हमें तोड़ के हटा देना। फिलहाल दोस्तों एक हमारा ये वाला है, इस वाले को पहले हम जोड़ देते हैं। उसके बाद हमें हमिंग को चेक कर लेना है, ये हमिंग हमारी आ क्यों रही है और किस वजह से आ रही है। पहले इस वाले वायर को हम इसे लगा लेते हैं, इस तरह से। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे कि इसमें हमिंग आ रही है नहीं आ रही। अगर फिर भी आ रही है तो हमें इसमें कुछ दूसरा फॉल्ट को चेक करना पड़ेगा। ये हमारा दोस्तों बेस का वायर है, ठीक है दोस्तों। इसमें आप लोगों को ध्यान देना है कि आपका कोई वॉल्यूम का एक भी तार लूज ना हो, टूटा हुआ ना हो, अलग ना हो। पहले तो आपकी अगर किसी भी एम्पलीफायर में इस तरह की दिक्कत है, पहले आपको तारों को चेक करना है कि टूटा हुआ तो नहीं है। अगर नहीं है तो उसके बाद काम को आगे बढ़ाना। अब पहले हम इसे पहले चेक कर लेते हैं, क्या पता इस तार के टूटने की वजह से हमिंग आ रही हो, ठीक है दोस्तों। अब हम इसको यहाँ पर इस तरह से जोड़ेंगे। फिलहाल हमारी दोस्तों हमिंग यहाँ पर ठीक हो गई। ये तो बड़ा छोटा फॉल्ट निकला। अब दोस्तों चलो फॉल्ट, अब हम इसमें आपको बता ही देते हैं कि इसमें मतलब अगर आपकी हमिंग आती हो। फिलहाल दोस्तों मैं अभी यहाँ पे प्लेट पकड़ा हूँ, इसीलिए आपको हमिंग का साउंड दे रहा होगा। अगर आप लोगों को जैसे, पहले हम इधर तार हटा दें वरना उड़ा जाए कुछ। अगर आपको जैसे कोई वॉल्यूम वगैरह छूने पर इस तरह से हमिंग आती है, जब दोस्तों इसे ऑन ही कर दिया तो मैं आपको बता दूं, अगर ऐसे हमें इस पर किसी पे वॉल्यूम पे हाथ लगा रहे हैं या बॉडी में हाथ लगा रहे हैं तो हमारी बहुत तेज तेज भर भर की आवाज़ आ रही है। तो उससे बचने का आपका सिंपल एक तरीका, पहले तो आपको इस तरह से देख लेना आपकी कोई प्लेट वगैरह लूज ना हो। जैसे ये वाली प्लेट हमारी लूज है, पहले आपको उसको बिल्कुल सिंपल तरह से टाइट कर देना है। और टाइट करने के बाद दोस्तों इस तरह से कोई जो हमारी आईसी के ऊपर, जो हमारी आईसी के ऊपर इस तरह से प्लेट होती है, वो हमारी इस प्लेट से अटैच हो जाना चाहिए। और प्लेट अटैच होने के बाद इस वाली में हमको आपको एक वायर ले लेना है ब्लैक कलर का। इसका कैसा भी ले लो, ब्लैक ले लो, ब्लू ले लो, नीला ले लो, पीला ले लो। आपको इस तरह से, जैसे हम यहाँ पर यही वाला कोई वायर ले लेते हैं पहले हम, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें करना क्या होगा। ये हमने वायर एक जैसे जे ले लिया। आपको सिंपल ही दोस्तों एक आपको इसके अर्थ पे लगाना है, ठीक है दोस्तों। इसके इस तरह से अर्थ पे लगाना। अगर आपकी हमिंग आ रही है तो मैं बता रहा हूँ, कोई इसमें तो अभी फिलहाल छोटा सा फाड़ निकला, इस तरह से आपको लगा लेना है।
और इसे आपको सिंपली क्या करना है, इसको लेके आपको बॉडी के कहीं पे भी अर्थ पे इस तरह से अटैच कर देना। पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये हमने इस तरह से रख दिया। अब हमको ये वाला वायर है, ये वाला वायर हमें जैसे किसी भी चीज़ पे इस तरह से अटैच कर देना है। पहले हमको बॉडी को खरोच लेना है इस तरह से। पहले आप लोग वीडियो ध्यान से देखें, पूरी हमिंग के बारे में आपको बता रहा हूँ कि 44-40 की हमिंग किस तरह दूर करते हैं, हर कोई नहीं बताता दोस्तों। ये और हर जगह दोस्तों पानी और तार भी लेके नहीं घूम सकते कि पानी में एक तार घुसा दिया, समझे दोस्तों। इस चीज़ को भी समझना ध्यान से। आपको इस तरह से पेच लेना है, हमको इस तरह से ये लेना, और ये ऐसे इस वायर को, एक वायर को आपको बॉडी से अटैच कर देना इस तरह से। तो अब क्या होगा दोस्तों, इस वायर लगाने से क्या होता है, इस वायर लगाने से दोस्तों ये होता है, अगर हमारी वॉल्यूम नंगी है, हमने इस तरह पिन लगा दी, हमिंग नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, हाथ कहीं पर रख देंगे बॉडी पे, हमिंग नहीं आएगी। और हमिंग कब आती है, जब ये वायर को हम अटैच नहीं करते। इस चीज़ को आप समझ लिए। अगर दोस्तों आपकी गंदी तरह से हमिंग आ रही है, पिटर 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 भटर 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 इस तरह से हमिंग आ रही है, तो दोस्तों आपको वॉल्यूम यहाँ पर कोई ना कोई आपको देख लेना, कोई वॉल्यूम आपकी बिल्कुल करीब पानी की तरह तो नहीं चल रही। जैसे यहाँ पर हमारे पास ख़राब वॉल्यूम भी पड़ी है दोस्तों, जैसे हमारे पास ख़राब वॉल्यूम है, ये दोस्तों बहुत टाइट चल रही है, तो बिल्कुल ही ख़राब है। जैसे ये वाली भी हमारी वॉल्यूम ख़राब है। अगर आपकी वॉल्यूम में हमिंग आ रही है, जैसे हमने इस तरह से आवाज़ बढ़ाई, कहीं आवाज़ बढ़ गई, कहीं हमिंग आई, कहीं बढ़ गई, कहीं हमिंग आ रही है, दोस्तों उस जगह पे आपको वॉल्यूम चेंज कर देना है। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर ग्राहक के लिए हमने तीनों ही वॉल्यूम नहीं डाली थी, इसीलिए इसमें हमिंग आने के कोई चांस नहीं थे। इसमें वॉल्यूम भी नहीं है, प्लेट भी जोड़ी, हमने पूरा ही कुछ सब कुछ ठीक करा, पर ये दोस्तों हमिंग आई तो हमने पहले ध्यान नहीं दिया। हमने सोचा आपको डायरेक्ट ही बता दूँ इसमें हमिंग आती क्यों है, किस वजह से आती है। उसके लिए दोस्तों हमने इस प्लेट को खोला, पर हमारा सिर्फ एक बेस का वायर टूटा था, इसी चक्कर में इतनी गंदी तरह से हमिंग आ रही है। अगर दोस्तों आपकी तब भी हमिंग आती है तो इस वायर को जो लगाया 100% 200% तो आपकी हमिंग दूर होगी। अगर नहीं हो तो आप मुझसे कह दें, दोबारा आके इसी वीडियो पे आप कुछ भी कह सकते हो दोस्तों। इस वायर को लगाओगे आपकी हमिंग बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी प्रॉपर। फिलहाल मैं दोस्तों आप लोग चेक कराता हूँ हमिंग। देखो दोस्तों, हमने वॉल्यूम बिल्कुल फुल है। देखो दोस्तों, देखो बिल्कुल वॉल्यूम फुल है, बिल्कुल फुल वॉल्यूम पे भी हमारी हमिंग बिल्कुल ना के बराबर आ रही। ये भी नहीं, इतना पता लग रहा है कि हमारा एम्पलीफायर ऑन है। ठीक है दोस्तों, इतना हमारा पता लग रहा है, बल्कि हमें कुछ नहीं पता लग रहा है। इस वायर लगाने से बस इतना ही होता है कि इस वायर लगाने से आप लोग अगर यहाँ हाथ लाओगे, यहाँ हाथ लाओ, कहीं यहाँ लाओगे, तो आपकी प्लेट पे हमिंग वगैरह का कोई भी साउंड नहीं आएगा। फिलहाल दोस्तों हमारी वॉल्यूम यही फुल है, ये वाली वॉल्यूम ने यहाँ पर फुल कर दी और ये वाली वॉल्यूम फुल कर दी है। ठीक है दोस्तों, सारी वॉल्यूम फुल है। अगर आपको यकीन ना हो तो यहाँ पर हम पेन ड्राइव भी घुसा के दिखाते हैं। Play by USB drive. FM mode. यहाँ पर हमने पेन ड्राइव पे घुसा के दिखाया कि हमारी सारी वॉल्यूम फुल है। वो काफ़ी दोस्त हमारी ये बात कहते हैं कि हमारी आप वॉल्यूम को कम कर लेते उसके बाद हाथ लगाते। नहीं दोस्तों, यहाँ पर हमने पूरी वॉल्यूम फुल करी। कोई हमें दोस्तों ग्राहक को देना होती है, इसी चक्कर में पूरी वॉल्यूम को फुल करके देना होती है, वरना हम ऐसे देंगे तो ऐसे कौन हमें देगा सही करने को। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर दोस्तों आप लोग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। फिलहाल दोस्तों मैं इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ, इसीलिए दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कर दिया करो दोस्तों। एक वीडियो बनाने में मेहनत भी लगती है, टाइम भी लगता है, समय भी लगता है, लाइक जरूर कर दिया करो दोस्तों। और हाँ, हमिंग की कोई प्रॉब्लम हो 44-40 से कोई सा बोर्ड लोगे, इससे लेकर छोटा से लेकर बड़े से लेकर कोई से भी लेकर आधा से लेके कोई सा भी एम्पलीफायर हो, अगर उसमें भी आप इस तरह से बाहर लगाओगे तो आपकी 100% हमिंग खत्म हो जाएगी। कभी कभी लोग क्या करते हैं, पूरा एम्पलीफायर बना लेते हैं, उन्हें हमिंग को दूर नहीं कर मिलता। ये वाला वायर लगाओगे 100% हमिंग दूर रहेगी। कभी कभी प्लेट हमारी इस बॉडी से अटैच नहीं हो पाती। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट में। तो बाय बाय दोस्तों, इस तरह की वीडियो में लेके आता रहता हूँ दोस्तों। अगर हमिंग की दिक्कत है तो हमसे संपर्क करें, वरना बाय बाय, टाटा, गो देयर। अगर वीडियो अच्छी लगे तब भी लाइक कर देना।